दोनों में ना? नहीं, आप अपना बता दो। चिली गार्लिक, चिली गार्लिक होगा, नॉर्मल वाला नहीं होगा। डाल दूँ? मस्टर्ड ये मेरे लिए आप मेरे से खा लीजिएगा ना। किस चीज़ से बनती है वैसे? ये चिकन सॉस होती है, ये चिकन सॉस है, चिकन स्लाइस है, ये मोज़रेला चीज़ है, इस पर चेडर लगेगी। जी। चलो जिनके रहना है। आपने एक दी थी मेरे को। हाँ, जिनके बनाना चाहिए। भाई एक ही बना ये क्या होता है? ये मैदा। मैदा? बॉइल पोटैटो है। ब्रेड क्रम्स है। ये फ्राई के लिए है। दिखाएंगे? जब फ्राई करेंगे फिर वहाँ ये कौन सा फ्लेवर है इसका? ये फुल चीज़। चीज़ फ्लेवर। मामा के हाथ में चेस है ना, क्या करे? कितने की? लास्ट में 3
तीनों के नाम एक साथ पैक करेंगे ना। कराची स्ट्रीट फूड, कराची स्ट्रीट फूड। ये क्या है? ये ड्रैगन फ्राइड स्पेशल कॉम्बो के साथ ये भी साथ क्या है? 550 वाले के साथ है। मैम सॉस वगैरह बताइएगा, स्पाइस क्या नॉर्मल डालेगा? नॉर्मल दोनों में ना। नहीं, आप अपना बता दें क्या क्या डलवाना है आपको? मेरे में क्या क्या डालना स्पाइस वगैरह नॉर्मल है ना आपका? है? चिली गार्लिक, हाँ, केचप मेरे लिए भी मत चिली गार्लिक होगा, नॉर्मल वाला नहीं होगा। डाल दूँ मेयो गार्लिक। ये नहीं मस्टर्ड हल्का डालो। ये मेरे लिए आप मेरे में से खा लीजिएगा ना। ये कौन सा वाला है वो जो? ये स्पेशल कॉम्बो है, ये 450 वाला है, चेडर मोज़रेला जो होता है फुल चीज़ी। सेकंड है सॉस वगैरह बताया सारे स्पाइस वाला। सेकंड है ना।